أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنستم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اسلامی بھائیو بزرگوں نوجوانوں عزیز بچوں اور پردہ نشین خواتین اسلام پچھلے خطبہ جمعہ میں زکوٰۃ کے حوالے سے کئی ایک باتیں آپ کے سامنے پیش کی گئی تھیں کہ مال کی اسلام میں کیا حیثیت ہے اور زکوٰۃ کسے کہتے ہیں زکوٰۃ کی حکمتیں کیا ہیں زکوٰۃ دینے سے انسان کو کیا فائدے ملتے ہیں ان ساری چیزوں پر بات کی گئی تھی اور اسی موضوع کا دوسرا حصہ آج انشاءاللہ آپ کی خدمت میں ہم پیش کریں گے جس میں انشاءاللہ آپ کے سامنے زکوٰۃ کے حوالے سے اور بہت ساری باتیں پیش کی جائیں آج کے اس خطبہ جمعہ میں سب سے پہلی چیز زکوٰۃ کے حوالے سے ہم یہ جانیں گے کہ زکوٰۃ کون لوگ دیں گے یعنی زکوٰۃ کن لوگوں پر فرض ہوتی ہے وہ کون لوگ ہیں جو زکوٰۃ ادا کریں گے اور وہ کون سا مال ہے کہ جس میں زکوٰۃ ادا کی جائے گی تو سب سے پہلے زکوٰۃ کی شرطیں ہم جانتے ہیں کہ زکوٰۃ دینے کے لیے کون کون سی شرطوں کا پایا جانا ضروری ہے کون کون سی کنڈیشنز کمپلیٹ ہوں گی تب پھر جا کر کے ایک انسان ایک مالدار ایک مال والا وہ زکوٰۃ ادا کرے گا سب سے پہلے یہ جانتے تو اس کی کچھ شرطیں ہیں سب سے پہلی شرط کہ زکوٰۃ دینے والا مسلمان ہو کافر کتنا بھی مال اللہ کے راستے میں خرچ کر دے کتنا بھی غریبوں میں بانٹ دے دان کر دے وہ سماج والوں کا خیال رکھ دے لیکن آخرت میں اس کا اس کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا دنیا میں اس کا فائدہ مل جائے گا اس کو اللہ نے فرمایا وَمَا مَنَعَهُمْ أَن تُقْبَلَ مِنْهُمْ نَفَقَاتُهُمْ إِلَّا أَنَّهُمْ كَفَرُوا بِاللَّهِ وَبِرَسُولِهِ اللہ نے فرمایا کہ یہ جو کافر مال خرچ کرتے ہیں تو ان کا مال خرچ کرنا اللہ کے ہاں قبول نہیں ہوگا کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے اللہ کے ساتھ کفر کیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کفر کیا ہے تو پہلی شرط یہ ہے کہ زکوٰۃ دینے والا مسلمان ہو یہ پہلی شرط دوسری شرط کہ جو زکوٰۃ دے رہا ہے وہ مسلمان ہونے کے ساتھ ساتھ آزاد بھی ہو غلام نہ ہو جیسے پرانے زمانے میں غلامی کا دور چلتا تھا انسانوں کو خریدا اور بیچا جاتا تھا تو اگر کوئی انسان غلام ہے تو اس کے اوپر زکوٰۃ فرض ہی نہیں ہوگی کیوں اس لیے کہ غلام جو ہے کسی بھی مال کا مالک نہیں ہوتا اس کا سارا مال اس کے مالک کا ہوتا ہے وہ کسی بھی چیز کا مالک نہیں ہوتا تو اگر کوئی غلام ہے تو اس کے اوپر زکوٰۃ ہے ہی نہیں اس کے اوپر زکوٰۃ فرض ہی نہیں ہوگی دوسری شرط یہ کہ وہ بندہ جس پر زکوٰۃ فرض ہونی ہے وہ آزاد ہو یہ دوسری شرط ہوگی تیسری شرط یہ ہے کہ جس مال پر زکوٰۃ فرض ہو رہی ہے وہ مال نصاب تک پہنچ گیا ہو ایک مقررہ فکس لیول جو شریعت نے مقرر کیا ہے جس پر ہم بات کریں گے اس نصاب تک پہنچ گیا ہو اس معیار اس مقام تک پہنچ گیا ہو اگر اس سے کم ہوگا تو پھر اس مال میں زکوٰۃ نہیں ہوگی اس سے کم ہوگا تو اس مال میں زکوٰۃ نہیں ہوگی یہ تیسری شرط ہے چوتھی شرط یہ ہے کہ جو بندہ مال دے رہا ہے یعنی زکوٰۃ دے رہا ہے وہ اس مال کا مکمل مالک ہو ایسا نہیں ہے کہ آپ کسی دوسرے کے مال میں زکوٰۃ نکالیں چوری ڈکیتی کا مال بھی نہیں آئے گا اس میں اگر کسی کے مال پہ آپ نے ڈاکہ ڈال دیا ہے کسی کی زمین پر آپ نے ناجائز قبضہ کر لیا اس کو بیچ رہے ہیں آپ تو وہ پھر مال وہ زکوٰۃ میں شمار نہیں ہوگا وہ تو حرام مال ہوا وہ حرام مال ہوا آپ جس مال کی زکوٰۃ نکالیں گے
उस माल के आप मुकम्मल मालिक हो, मिल्कियत आपकी उस पर हो, आपका नाम हो कि यह आपका है। हमारे यहां बाज लोग देखे, शौहर जो वो बीवी के माल से ज़कात निकाल देता है, हालांकि जेवरात जो है बीवी का वो उसकी मालिक है, वो ज़कात निकालेगी, वो उसकी ज़कात निकालेगी, आप उस माल के मालिक है ही नहीं। तो आप उस माल के मुकम्मल मालिक हो, ये चौथी शर्त है। पांचवी शर्त ये कि वो उस माल पर मुकम्मल साल गुजर चुका हो, मुकम्मल साल गुजर गया हो, लेकिन ये साल वाली कंडीशन जो है खेती बाड़ी और जो अनाज गल्ले वगैरह आते हैं इसमें नहीं आएगा, जिस पर हम बात करेंगे इंशाल्लाह। तो पांचवी शर्त ये है कि उस माल पर साल गुजर चुका हो। और छठी शर्त जो आखिरी शर्त है वो ये कि जिस माल पर आप जकात दे रहे हैं ये माल उन मालों में से हो जिसमें शरीयत ने जकात फर्ज की है, जिस पर हम बात इंशाल्लाह करेंगे। तो ये छह शर्तें हो गईं कि अगर ये छह शर्तें मुकम्मल हो रही हैं तब तो वो बंदा जकात देगा, उस पर जकात फर्ज होगी। अगर वो इन छह शर्तों में से कोई एक शर्त भी कंप्लीट नहीं हो रही है, अधूरी है, नाकिस है, तो फिर उस बंदे पर जकात वाजिब नहीं होगी। नंबर एक, मुसलमान हो, आजाद हो, माल का मुकम्मल मालिक हो और वो माल निसाब तक पहुंच गया हो। नंबर पांच, उस पर साल गुजर चुका हो। और नंबर छह कि जिस माल पर जकात देना है वो माल उन मालों में से हो जिस पर शरीयत ने जकात फर्ज किया। ये बात हो गई कि कौन लोग जकात देंगे, जकात कब फर्ज होगी, जकात फर्ज होने की शर्तें क्या हैं। अगली बात इस पर हम ये करेंगे कि अब जो माल हमने बयान किया कौन सा माल है किस पर जकात फर्ज होगी, कौन से माल में आपको जकात देना है। तो देखें, एक तो जानवर हो गया, जानवर यानी ऊंट गाय बकरी, और फिर इनमें से जो जिन्स से है उसमें शुमार होगा, यानी गाय उसमें बैल आ जाएगा, उसमें भैंस आ जाएगी, बकरी है उसमें बकरा आ जाएगा, उसमें भेड़ आ जाएगा, उसमें दुम्बा आ जाएगा, ऊंट है उसमें ऊंटनी आ जाएगी वगैरह। ये जानवर की बात है कि जिसमें शरीयत ने जकात फर्ज किया। और चूंकि हमारे यहां ये सारे मसाइल नहीं होते इसलिए इसकी तफसील में हम नहीं जानेंगे, बस आप ये समझे कि इन इन जानवरों में जकात है, ये पहले हो गए। दूसरे नंबर पर अनाज और फल वगैरह गल्ले जो आपकी खेतियों से आते हैं, तो इस माल पर आपको जकात देना है। इस पर आप जकात कब देंगे, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कुलू मिन समरिही इजा अस्मरा वआतू हक्कहु यौम हसादिह, फरमाया कि जो जमीन तुम्हारे लिए पैदा कर रही है, जो फल गल्ले अनाज आ रहे हैं उसमें से खाओ और उसकी कटाई का हक भी अदा करो, यानी अल्लाह के रास्ते में उसको खर्च भी करो। तो आपकी जमीन आपके लिए जो निकालती है उसमें से आपको खर्च करना है, उसमें से आपको अल्लाह के रास्ते में माल निकालना है, सदका करना है, जकात अदा करना है। लेकिन कब करेंगे, कितने माल में करेंगे, अनाज में गल्ले में माल जो है जकात कब फर्ज होगी, इस सिलसिले में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम ये है, वो तालीम उलमा ने बयान की है कि कम से कम 6.5 क्विंटल यानी 650, 652 और बाज ने और दीगर पैमाने बयान किए हैं, 6.5 क्विंटल उस माल का होना जरूरी है, 650 किलो। अगर 650 किलो से कम है तो उससे खेती में या उस अनाज में जकात फर्ज नहीं होगी, आप देना चाहें तो अच्छी बात है लेकिन उसमें जकात फर्ज नहीं होगी। 650 किलो से ऊपर जितना आया है अब उसमें आपको जकात देना है, जकात फर्ज हो गई। अब जकात कितना देंगे आप इस पर, आप जानते हैं, अच्छे से जानते हैं कि अगर आसमानी बारिश से अल्लाह रब्बुल आलमीन के जरिए खेती में नमी के जरिए और जो है आसानी के साथ आपकी खेती सैराब हो गई है, आपको पैसा नहीं लगाना पड़ा है, सिंचाई नहीं करनी पड़ी है, बल्कि आसमानी बारिश से उसे जमीन में गल्ला पैदा हुआ, अनाज पैदा हुआ और अल्लाह के फजल व करम से बहुत सारा गल्ला अनाज आपको मिल गया, 6.5 क्विंटल से वो ज्यादा हो गया, तो अब उसमें आपको 10वां हिस्सा निकालना है, यानी 6.5 क्विंटल निसाब है, ये पैमाना है, 6.5 क्विंटल आपके यहां गल्ला पैदा हुआ
और वो आसमानी बारिश से पैदा हुआ, आपको बहुत ज्यादा मेहनत नहीं करना पड़ा है, सिंचाई नहीं करना पड़ी है, तो ऐसी सूरत में उसमें दसवां हिस्सा ज़कात निकालेंगे, यानी 6.5 क्विंटल में 650 किलो में आपको 65 किलो ज़कात निकालना पड़ेगा। ये पैमाना 65 किलो आपको ज़कात देना पड़ेगा। हमारे यहाँ मसला क्या है, यहाँ जो है किसानों के कबीले से अक्सर लोग आते हैं, जिनका इलाका जो गांव देहात वगैरह का है, हमारे कितना भी गल्ला अनाज पैदा हो, वो सीमेंट वाली एक दो बोरी मस्जिद में पहुंचा करके ऐसा लगता है कि हक अदा कर दिया हमने। सबके यहाँ सीमेंट वाली बोरी होती है, वो छोटी वाली, वो उसमें गल्ला भरेंगे, जा बाबू रख के आ जा मस्जिद में। ये कौन सी ज़कात आप निकाल रहे हैं? ये ज़कात नहीं निकाल रहे आप, ये गोया कि आप ऐसा लग रहा है कि अल्लाह पर एहसान कर रहे, खैरात दे रहे कि मस्जिद में आप एक सीमेंट की बोरी, पांच लोगों के पास कई बीघे खेत हैं, कई कई एकड़ के मालिक है, वो जमीन जो है उनके यहां पड़े हुए हैं, लेकिन वो बस एक दो बोरी, उनके अच्छे लोग भी हैं, लेकिन अक्सरियत इस हमाम में है कि बस एक आध बोरी रखवा दिया मस्जिद में, रखवा दी, बड़ा बड़ा गांव है, लेकिन देखें कि आप जकात के नाम पर गल्ले और अनाज में कितना माल आता है उनकी मस्जिदों में या उनके इलाकों में, कितना माल आता है, कितने गल्ले और अनाज उनके यहाँ जमा होते हैं। तो ये बहुत बड़ी कोताही है हमारे यहाँ, हमारे अपने घरानों में, हमारे अपने इलाकों में। तो अगर आसमानी बारिश से गल्ला अनाज पैदा हुआ है तो उसमें दसवां हिस्सा, लेकिन अगर आपने मेहनत की है, आपने सिंचाई की है, बहुत ज्यादा आपने उसमें जो है एनर्जी लगाई है, पैसा लगाया है, माल लगाया है, तो फिर उसमें दसवां हिस्सा के बजाय 20वां हिस्सा आपको जकात देना है, यानी 100 किलो में 5 किलो, यानी लेकिन पैमाना वही रहेगा, 6.5 क्विंटल अनाज होना चाहिए। मेहनत अगर आपने नहीं की है, आसमानी बारिश से आया है तो दसवां हिस्सा, और अगर आसमानी बारिश से नहीं आया है तो उसमें 5% आपको जकात निकालना है। यानी अगर मान लें कि 700 किलो गल्ला और अनाज पैदा हुआ है तो उसमें से सिर्फ 35 किलो आपको जकात निकालना होगा। यह 5वां हिस्सा है जो शरीयत ने बताया। यह हो गई गल्ले अनाज और फल वगैरह की तफसील कि इसकी जकात क्या है और उसमें निसाब क्या है। तीसरा माल जिसमें जकात फर्ज होती है वो माल है सोना और चांदी। सोना और चांदी, अब सोने और चांदी का निसाब आप देखें, चांदी आजकल तो मतलब आम नहीं है, लेकिन फिर भी हम जानेंगे सोने का निसाब क्या है और चांदी का निसाब क्या है। सोने का निसाब 20 दीनार है। 20 दीनार, एक दीनार कितने का होता है? 4.25 ग्राम का। हमारे यहां लोग आसानी से बोलते थे 7.5 तोला, 7.5 तोला, इसको हम पैमाना देखें। लेकिन याद रहे ये बात कि हमारे अपने घरों में जो औरतें जेवरात लेती हैं या जो सोना हम लेते हैं, अक्सरों बेशतर वो 24 कैरेट का नहीं होता, या तो 18 होगा या तो 22 कैरेट होगा, अक्सरों बेशतर 24 कैरेट नहीं होता, किसी के पास हो तो हो 24, जिसको एकदम खालिस कहते वो वाला नहीं होता, लेकिन जकात खालिस सोने में फर्ज है, मिलावटी वाले में नहीं। अगर आपने 22 कैरेट वाला लिया है तो उसका पैमाना फिर अलग होगा, उसका हिसाब किताब अलग होगा, लेकिन शरीयत ने जो मयार मुकर्रर किया है वो ये कि 20 दीनार, एक दीनार 4.25 ग्राम का होता है। अब इस हिसाब से 20 दीनार को 4.25 ग्राम से आप मल्टीपल करें तो तकरीबन 85 ग्राम सोना बनता है। 85 ग्राम, जिसे आज के हमारे मुआशरे में 8.5 तोला कहा जाएगा, 10 ग्राम का 1 तोला होता है। 7.5 तोला जो लोग बोलते हैं गलत बोलते हैं, पुराने जमाने में जो तोला चलता था वो आज के हिसाब से 12 ग्राम होता है तकरीबन, हमारे यहां 10 ग्राम का तोला होता है, लेकिन पुराने जमाने में जो तोला चलता था वो 12 ग्राम का तकरीबन होता था। लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में दीनार चलता था, जिस दीनार को आज के मौजूदा जमाने के हिसाब से 4.25 ग्राम में उलमा ने कन्वर्ट किया है, इस हिसाब से 20 दीनार 85 ग्राम सोना होगा, और ये खालिस सोना होना चाहिए, खालिस सोना। अगर 22 कैरेट वाला सोना 85 ग्राम है तो जकात फर्ज नहीं होगी, जकात फर्ज नहीं होगी, फिर उसका और हिसाब अलग से आपको करना। खालिस सोना 85 ग्राम आपके पास होना चाहिए, ये सोने का हिसाब हुआ। जकात कितनी देंगे? वही 2.5%। जकात कितनी देंगे? वही 2.5%, चाहे आप सोने में से निकाल करके दे या उस 2.5% की रकम आप निकाले और उसकी जकात अदा करें। यह सोने का निसाब हो गया।
चांदी का निसाब क्या है? 200 दिरहम। कितना है? 200 दिरहम। पुराने जमाने में दीनार चलता था, दिरहम चलता था। दीनार सोने को कहते थे, दिरहम चांदी को कहते थे। दीनार रूमियों का पैमाना था और दिरहम ईरानियों का पैमाना था, जो उस वक्त की दो सुपर पावर ताकतें थी। दीनार का मामला बड़ा था, दिरहम का मामला छोटा था, लेकिन दोनों के दरमियान बहुत ज्यादा फर्क नहीं था, जैसा कि आज बहुत ज्यादा फर्क हो चुका है। तो चांदी का निसाब क्या है? 200 दिरहम चांदी अगर किसी के पास हो तो उसके ऊपर ज़कात फर्ज है। अब 200 दिरहम चांदी कितना होगा? 1 दिरहम तकरीबन 3.25 ग्राम से ऊपर और 3 ग्राम से थोड़ा सा कम होता है। इस हिसाब से अगर 200 दिरहम को हम ग्राम में लेकर के कन्वर्ट करें तो तकरीबन 595 ग्राम चांदी बनती है। तकरीबन आगे पीछे उलमा ने बाज अलग अलग उलमा ने अलग अलग तरीके बयान किए, लेकिन 595 ग्राम चांदी अगर किसी के पास है, 1 किलो से बहुत कम होता है, आधा किलो से थोड़ा ज्यादा होता है, तो 595 ग्राम चांदी अगर किसी के पास है और उस पर वो सारी शर्तें कंप्लीट हो रही है कि साल गुजर गया है, मालिक है उसका, तो उस पर अब जकात फर्ज हो गई। अब 2.5% उसको जकात निकालना पड़ेगा। ये सोने का निसाब है और ये चांदी का निसाब है जो शरीयत ने बयान किया है और जिसे शरीयत ने मुकर्रर किया है। तो ये तीसरा माल है जिसमें जकात फर्ज हो रही है। पहला हमने बताया जानवर, दूसरा हमने बताया कि जो है आपके पास खेती बाड़ी जो है अनाज और गल्ला आता है, तीसरा है सोना और चांदी, और चौथा है आज के जमाने में करेंसी चलती है, रुपए पैसे चलते हैं। अलग अलग इलाकों में अलग अलग, किसे कहीं डॉलर चलता है, कहीं यूरो चलता है, कहीं कुछ चलता है, कहीं कुछ चलता है। तब इसका पैमाना क्या है? तो अगर किसी के पास साल भर में सेविंग निसाब तक पहुंचा हुआ माल मौजूद है तो उसके ऊपर जकात फर्ज होगी। अब इसका पैमाना हम किसको बनाएंगे? सोने को बनाएंगे या चांदी को बनाएंगे? इस सिलसिले में उलमा के यहां इख्तलाफ, उलमा के यहां इख्तलाफ। बाज़ उलमा ने यह बयान किया है कि पुराने जमाने में चूंकि सोने और चांदी में बहुत ज्यादा फर्क नहीं था, सोने और चांदी में यानी 7 और 10 का फर्क था, 7 और 10 का गोया के, और आज फर्क 1 और 10 का हो गया तकरीबन, बल्कि 1 और 100 आप कह लें तो भी बेजा नहीं होगा। पुराने जमाने के हिसाब से मान ले, मैं मिसाल दे रहा हूं कि अगर पुराने जमाने में 1 दिनार 10 रुपया होता था तो चांदी 1 दिरहम जो है 7 रुपया होता था, लेकिन आज क्या हो गया है? आज जो है 1 ग्राम सोना, खालिस सोना तकरीबन 6,000 रुपया, 1 ग्राम तकरीबन 6,000 रुपया, और 1 ग्राम चांदी मेरा ख्याल है 60-80 रुपए होगा, इससे उससे आसपास कुछ होगा, ये उससे ज्यादा नहीं होगा। तो बहरहाल अगर किसी के पास इतना रुपया है कि उस पर साल गुजर चुका है और जो है वो निसाब को पहुंच रहा है, तो इसी सूरत में हम मैयार किसको बनाएंगे, सोने को या चांदी को? तो बाज़ उलमा ने कहा सोने को मैयार बनाया जाएगा, बाज़ उलमा ने कहा कि चांदी को मैयार बनाया जाएगा। सोने को अगर हम मैयार बनाते हैं तो कितने सोने पर हमने कहा कि ज़कात फर्ज होगी? 85 ग्राम सोना, 85 ग्राम सोने पर ज़कात फर्ज हो रही है। अब 85 ग्राम सोने के बराबर, उसकी कीमत के बराबर अगर किसी बंदे के पास साल भर में इतना रुपया रहा है तो फिर उस पर जकात फर्ज हो गई। अब 85 ग्राम सोने की कीमत अगर हम मालूम करने जाएं आज के मौजूदा जमाने के हिसाब से तो तकरीबन 4.5 लाख रुपए बनते हैं, 4.5-5 लाख रुपए बनेंगे आसपास, जो भी आप पैमाना बना ले, आप हिसाब कर ले। 5 लाख रुपए अगर किसी के पास साल भर बचा हुआ है शुरू से लेकर के आखिर तक, बीच में कमी नहीं होना चाहिए, अगर बीच में कमी हो गई तो फिर से वो सिलसिला शुरू हो जाएगा। तो साल भर में अगर किसी के पास 5 लाख रुपए रहा है तो उलमा ने सोने को मैयार बना करके कहा कि फिर वो जकात देगा। लेकिन जो लोग चांदी को मैयार बनाते हैं तो 600 ग्राम चांदी, जैसा कि हमने कहा 595 ग्राम चांदी में ज़कात फर्ज होती है, तो अगर 595 ग्राम चांदी की कीमत के बराबर किसी के पास रुपया है, किसी के पास साल भर में वो पैसा मौजूद रहा है तो उस पर ज़कात फर्ज होगी। अब सवाल ये है कि हम कौन सा लें? अवाम कंफ्यूज, हम कौन सा लें? तो देखें, एहतियात का तकाजा ये है कि हम चांदी को मैयार बना लें। अक्सर उलमा ने सोने को मैयार बनाया है रुपए पैसे के हवाले से, लेकिन एहतियात, जिन लोगों ने कहा है कि भाई अगर चांदी को हमने निसाब नहीं बनाया तो हो सकता है हम अल्लाह के यहां पकड़े जाएं, अल्लाह के यहां पकड़े जाएं,
तो इसीलिए एहतियात का तकाजा यह है, और इसमें फकरा मसाकीन मुस्तहिकीन के लिए इसमें फायदा भी है कि भाई अगर मेरे पास 595 ग्राम चांदी की कीमत आजकल क्या होगी, मेरा ख्याल है 30,000 से 35,000 रुपए के दरमियान होगी, 30,000 से 35,000 रुपए के दरमियान होगी, तो अगर 35,000 रुपए किसी के पास साल भर में सेविंग रही है तो उस पर चांदी को मयार बनाते हुए ज़कात फर्ज हो गई। तो इसमें क्या है, फकीरों के लिए दिलजोई है, गरीबों के लिए इसमें फायदा है, और आप भी बच गए कि अल्लाह आपको पकड़ेगा नहीं। लेकिन अगर आप सोने को मयार बनाते हैं तो अक्सर जो तबका जो है मिडिल क्लास का तबका है, 5 लाख रुपए साल भर में किसी के पास, अक्सरियत के पास सेविंग नहीं होती, मालदार लोगों के पास है लेकिन अक्सरियत के पास सेविंग नहीं होती है, 5 लाख रुपए कमी ज्यादती होती रहती है। तो आप अगर जिसको चाहे, दोनों बातें उलमा ने बयान की हैं, एहतियात चांदी को मैयार बनाने में है, लेकिन अगर आप ये कहते हैं कि बहुत ज्यादा फर्क हो गया जैसा कि उलमा ने बयान किया है, तो आप सोने को मैयार बना करके रुपए पैसे में ज़कात अदा कर देंगे। ये बात हो गई। अगली बात, जो अगली चीज है जिसमें ज़कात आपको देना है, वो है माले तिजारत, अमवाले तिजारत की, तिजारत का माल। अब तिजारत का माल जो है, आपकी कोई कंपनी है मिसाल के तौर पर मान लें, उसमें आपने बहुत ज्यादा मशीनें लगा रखी हैं, तो उन मशीनों पर ज़कात नहीं, इस्तेमाल वाली चीजों पर ज़कात नहीं, आपकी कंपनी में जो लगा हुआ है, जो आपने मटेरियल बनाने के लिए, सामान बनाने के लिए लगा रखा, उसमें ज़कात नहीं है। उससे जो आमदनी आ रही है, जो मुनाफा हो रहा है, जो फायदा मिल रहा है, और उस पर साल गुजर गया, तो जो फायदा हुआ है, जो आपके पास सेविंग है, और जो आपके पास तिजारत का माल बचा हुआ जो आपने अभी बेचा नहीं है, तो इस पूरे माल का आप अंदाजा लगाएंगे कितनी कीमत है, किसको कितना देना है वो काट लेंगे, किससे कितना लेना है वो जोड़ लेंगे, प्लस कर लेंगे, सेविंग कितनी है वो भी प्लस कर लेंगे, तिजारत का माल कितना है एक अंदाजा मुकर्रर कर लेंगे, इतना माल हो रहा है 10 लाख 15 लाख 20 लाख 25 लाख जो भी, अगर वो उस निसाब से ऊपर चला गया जो शरीयत ने निसाब बयान किया, जो सोना या चांदी जिसको आप मायार बना रहे हैं उससे ऊपर चला गया, तो फिर उस तिजारत के माल में जकात फर्ज हो गई, आपको 2.5% जकात निकालना पड़ेगा। यह है तफसील जो शरीयत ने मुकर्रर किया है, जानवरों में, खेती में, सोने और चांदी में, और रुपए पैसे में, और इसी तरीके से जो हमने अभी आपके सामने बयान किया, तिजारत के माल में जो आपके पास है, घरों में जो आप सामान लेकर के आते हैं इस्तेमाल के लिए, उस पर ज़कात फर्ज नहीं है। जो आपने अपने लिए कीमती अशिया बना रखी हैं, ले रखा है, खरीद रखा है, उसमें ज़कात नहीं है। अब यहां एक सवाल आता है, और वो सवाल ये है कि जो औरतें जेवरात लेती हैं, पहनती हैं, क्या उन जेवरात में ज़कात है? तो देखिए, इसमें भी उलमा की दो राय, इसमें भी उलमा की दो राय। एक राय तो यह है कि चूंकि वो इस्तेमाल के लिए लिया गया है, लिहाजा उसमें ज़कात नहीं है, लेकिन यह बात कई एक उलमा ने बयान किया है, लेकिन दुरुस्त बात, राजे बात जो मालूम होती है वो ये कि, और दलीलें अपनी अपनी हैं जिसमें तफसील है, बहुत ज्यादा लंबी तफसील है, और वैसे भी आजकल देखें खवातीन जो माल लेती हैं वो किस लिए, या आप जो सोना चांदी लेते हैं किस लिए, वो जखीरे के तौर पर आप लेते हैं कि आगे काम आएगा, वो काम आएगा। इसको कंज कहा जाता है, नहीं खजाना इसको कहा जाता है। तो जो दलाइल हैं उनसे ये मालूम होता है कि औरतें जो इस्तेमाल कर रही हैं जेवरात, चाहे कंगन हो, चूड़ी हो, या जो है कान की बाली हो, जो भी हो, झुमका, जो भी औरतें इस्तेमाल करती हैं, जो भी सोने का माल लेते हैं, वो उस पर ज़कात फर्ज है अगर वो निसाब तक पहुंच गया। अगर किसी खातून के पास 85 ग्राम सोना है या उससे ऊपर है, तो उस पर ज़कात फर्ज हो गई, उसको ज़कात निकालना पड़ेगा। इसकी अपनी दलील है, इसकी अपनी तफसील है। बाज लोगों ने बयान किया इस्तेमाल वाले जेवरात पर ज़कात नहीं है, लेकिन ये चीज एहतियात से परे है, इसमें एहतियात का पहलू नहीं है। दलीलें हैं अपनी अपनी जगह कि जो इस्तेमाल के लिए ज़कात ली गई है,
ज़कात ली जाती है। हमारे जो है सुबाई जमीयत से भी यही फतवा है, हमारे उलमा का भी यही फतवा है, अक्सरियत का यही फतवा है कि इस्तेमाल शुदा जेवरात में ज़कात निकालना पड़ेगा अगर वो निसाब तक पहुंच गया। यानी 85 ग्राम खालिस सोना अगर किसी खातून के पास मौजूद है या किसी मर्द ने अपने लिए ले रखा है कि भाई जखीरा करेंगे बाद में काम आएगा, तो उसमें जकात फर्ज हो गई है। अब उसका 2.5% जकात निकालना पड़ेगा और उसे अदा करना पड़ेगा। यह राजह बात है और यह एहतियात का तकाजा है। अब इसमें एक और चीज आती है कि किसी के पास सोना इतना नहीं है जो 85 ग्राम हो, किसी के पास चांदी इतनी नहीं है कि जो 595 ग्राम हो, तो क्या दोनों को मिला करके अगर दोनों को मिलाया जाए और वो निसाब तक पहुंच जाए तो क्या जकात दी जाएगी? नहीं दी जाएगी। दोनों को मिलाया नहीं जाएगा क्योंकि सोना अलग है और चांदी अलग है। सोने का अलग निसाब बयान किया गया है और चांदी का अलग निसाब बयान किया गया है, लिहाजा दोनों को मिलाया नहीं जाएगा। हां, अगर किसी के पास इतना सोना है जो निसाब तक नहीं पहुंच रहा है लेकिन उसके पास पैसा इतना है, साल भर में उसने इतनी सेविंग कर रखी है कि अगर सोने को और पैसे को मिलाया जाए, न सोना अलग से निसाब तक पहुंच रहा है न पैसा अलग से निसाब तक पहुंच रहा है, लेकिन अगर दोनों को मिलाया जाए तो वो निसाब तक पहुंच जाएंगे, तो हां मिलाया जाएगा, वो निसाब तक पहुंच गया, उसमें जकात फर्ज हो जाएगी। ऐसे ही किसी के पास चांदी इतनी है, पैसा इतना है कि वो दोनों मिला करके निसाब तक पहुंच सकते हैं, तो दोनों को मिलाया जाएगा और उसमें ज़कात फर्ज हो जाएगी। ये तफसील हो गई कि ज़कात कब फर्ज होगी, ज़कात किस माल में देना है, ज़कात कब देना है। इसमें बहुत सारे सवालात हो सकते हैं लोगों के, लेकिन सारे सवालात का यहां से जवाब नहीं दिया जा सकता। अगर आपके पास कोई सवाल है आप इमाम से मिले, उलमा से राबता करें, इसमें जो है किसी किस्म की कोताही नहीं होनी चाहिए क्योंकि ज़कात ये फर्ज है, ज़कात इस्लाम का रुकन है और ज़कात ना देने वालों का बहुत भयानक अंजाम है जिसका तज़किरा मैं भी करूंगा। अब अगला सवाल इसमें यह है कि ज़कात हम किन लोगों को दें, ज़कात के मुस्तहिकीन कौन से हैं, क्या ज़कात किसी को भी दिया जा सकता है? तो अल्लाह ने सूरह तौबा की आयत में 8 लोगों का तज़किरा किया है। इन्नमस सदक़ातु लिल्फ़ुक़रा, फकीर, वल्मसाकीन, नंबर 2 मिस्कीन, नंबर 3 वलआमिलीन अलैहा, नंबर 4 वलमुअल्लफति कुलूबुहुम वफिर रिक़ाबि वलगारिमीन वफी सबीलिल्लाहि वबनि सबील। 8 लोगों का अल्लाह ने नाम लिया। अब ये 8 लोग कौन है, किसको ज़कात देना है? ज़कात का सबसे पहला मुस्तहिक फकीर आदमी है। अल्लाह ने 2 लोगों का नाम लिया, फकीर और मिस्कीन। फकीर और मिस्कीन में क्या फ़र्क है? फकीर जो है ज्यादा जरूरतमंद होता है, फकीर के पास गुजारे के लिए अपने घर में सामान भी नहीं होता, और मिस्कीन के पास गुजारे के लिए तो होता है लेकिन तमाम जरूरियात को पूरा करने के लिए उसके पास पैसा नहीं होता, इसको फकीर कहते हैं, इसको मिस्कीन कहते हैं। जकात का सबसे पहला मुस्तहिक फकीर है, मिस्कीन है, गरीब है, जरूरतमंद है। इन 2 लोगों तक आपका माल पहुंचना चाहिए। हमारे यहां लोग क्या करते हैं, जकात के माल से राशन तकसीम करते हैं, गलत करते हैं। जकात का माल ये गरीब का हक है, आप उसको नहीं बताएंगे कि जकात के माल से राशन लेना है क्या लेना है। जकात का माल आप उस तक पहुंचाइए, आप उसको दीजिए, वो अपनी जरूरत के हिसाब से जहां चाहेगा खर्चा करेगा। आप उसकी जरूरत पूरा करने के लिए 15-20 किलो 30 किलो राशन पहुंचा दे जकात का माल लगा करके, हां मैंने बड़ा दान किया, गलत कर रहे हैं आप, गलत कर रहे हैं आप। जकात का माल कहां लगाना है फैसला आप नहीं करेंगे, शरीयत ने फैसला कर दिया, शरीयत ने बयान कर दिया जकात का माल आप गरीब तक पहुंचाएं, गरीब अपनी जरूरत उस माल से पूरा कर लेगा। तो ये 2 लोग हो गए, फकीर और मिस्कीन। नंबर 3 वलआमिलीन अलैहा, पुराने जमाने में इमाम और अमीर की तरफ से जकात की वसूली के लिए लोगों को भेजा जाता था, तो वो जकात की वसूली का काम करते थे तो उसी में से उनको तनख्वाह दे दी जाती थी, तो ये वलआमिलीन अलैहा। नंबर 4 वलमुअल्लफति कुलूबुहुम, लोगों के दिलों को नर्म करने के लिए, इस्लाम की तरफ मायल करने के लिए। यानी इसमें 2 तरह के लोग आते हैं, कोई काफिर ऐसा है जो इस्लाम के ताल्लुक से नर्म रवैया रखता है, वो इस्लाम की बातों को समझता है, मुसलमानों को बुरा नहीं कहता, नर्म मिजाज है, हो सकता है अगर हम उसके साथ दिलजोई करें तो इस्लाम की तरफ आ जाए, तो उसको जकात का माल दे सकते हैं। नंबर 2 वो मुसलमान
कि जो अभी नया नया मुसलमान हुआ है तो उसकी जरूरत पूरी करने के लिए, उसका दिल नरम करने के लिए, उसको इस्लाम में बाकी रखने के लिए आप ज़कात का माल दे सकते हैं। ये नंबर चार हो गया। वो फिर रिकाब, गर्दन आज़ाद करने में। पुराने ज़माने में ग़ुलामी का दौर चलता था तो ग़ुलामों को आज़ाद करने के लिए जो है वो ज़कात का माल आप दे सकते हैं। भाई कोई ग़ुलाम आपकी नज़र में आया, आपने उसको जो है आज़ादी दिलवा दी, वो ज़कात का माल दे करके तो इसमें लगा सकते हैं। आज के ज़माने में बाज़ लोग कैदियों की मिसाल देते हैं, गलत करते हैं। कैदी अलग है, गुलाम अलग है। गुलाम में और कैदी में बहुत ज्यादा फर्क है, जिसको आप आसानी से समझ सकते हैं। तो ये नंबर पांच। वल गारिमीन, कोई कर्जदार ऐसा है जो कर्ज के बोझ तले दबा हुआ है, बजाहिर कोई तरीका नजर नहीं आ रहा है कि उसका कर्जा कैसे अदा होगा, तो आप अपने जकात के माल से उसके कर्ज का बोझ हल्का कर सकते हैं, उसका कर्ज अदा कर सकते हैं। वफी सबीलिल्लाह, नंबर सात, अल्लाह के रास्ते में। पुराने जमाने में इससे मुराद जिहाद वगैरह होता था। आज के जमाने में बाज़ उलमा ने, बल्कि बहुत सारे उलमा ने यह बात बयान की है कि फी सबीलिल्लाह में वो तलबा भी आते हैं जो अल्लाह के रास्ते में निकले हुए हैं और वो गरीब है और जो है मिस्कीन है, ज़रूरतमंद है। इसी तरीके से फी सबीलिल्लाह में उलमा ने मदरसों को भी शामिल किया है। लेकिन याद रहे, ज़कात के पहले मुस्तहिक़ीन, जैसा कि मैंने जिक्र किया, गरीब हैं, फ़कीर हैं, मिस्कीन हैं। अगर मदरसों में फ़कीर, गरीब, नादार, मिस्कीन तलबा पढ़ते हैं तो ऐसी सूरत में आप अपने ज़कात का माल वहाँ लगाएं। और फी सबीलिल्लाह में, जैसा कि उलमा ने बयान किया है, कि मदरसों की हाजत और ज़रूरत को भी पूरी किया जा सकता है, क्योंकि आज के ज़माने में जिहाद वगैरह का मामला नहीं है। ये सातवीं तफसील। आठवीं बात, वफी सबीलिल्लाह वबन सबील, मुसाफिरों पर आप अपना ज़कात का माल लगा सकते हैं। मुसाफिर आपके ज़कात के माल का मुस्तहिक है, वो अपने घर में मालदार है, लेकिन वो सफ़र पर निकला हुआ था, उसको ज़रूरत पड़ गई माल की और आपको पता चला, तो आप उस मुसाफिर की ज़रूरत को उस ज़कात के माल से अदा कर सकते हैं। ये आठ लोग हैं जो ज़कात के मुस्तहिक हैं। इसमें पहले नंबर पर फ़कीर और मिस्कीन का अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नाम लिया। ऐसे लोगों का आप ख्याल रखें। और इसी में मैं बात बयान करूँ आपको, रमज़ान आ रहा है, रमज़ान से पहले ही अपने जेब से, क्योंकि ज़कात तो आप रमज़ान में निकालते हैं ना, लेकिन रमज़ान का महीना आने से पहले ऐसे घरों को तलाश करें। जिम्मेदारों को ना देखें कि जिम्मेदार या जमीयत या जमात या कोई ट्रस्ट या कोई तंजीम कोई ऐलान करेगी तो हम जो है पैसा देंगे और वो लोग पहुंचा दें। आप खुद तलाश करें अपने इलाकों में, अपने जो है एरिए में, गाँव में, पता करें कि जहाँ रमज़ान में भूखे प्यासे लोग रहते हैं, शाम को उनके दस्तरखान पर फल फ्रूट नहीं होते हैं, उनके यहाँ शरबत और उनके यहाँ जो है दीगर चीज़ें नहीं होती, आप ऐसे घरानों का पता करें और ऐसे घरानों में अपने जेब से माल पहुँचाएँ, ज़रूरत की चीज़ें पहुँचाएँ और उनके घरानों का, उनके बच्चों का, उनकी फैमिली का आप ख्याल रखें। इंशाअल्लाह इस पर भी अल्लाह की तरफ से आपको भरपूर अजर मिलेगा। ये सारी तफसील आपने सुन ली, ये सारे मामलात आपने सुन लिए कि ज़कात कब दिया जाएगा, कैसे दिया जाएगा, किनको दिया जाएगा, कौन देगा, कितना देगा, ये सारी तफसील आपने जान लिया। अब आखिर में मैं आपके सामने जिक्र करूं ये बात कि अगर आपने फिर भी ज़कात नहीं दिया, जैसा कि आज उम्मत का एक बड़ा तबका, उम्मत का एक बड़ा तबका आज ज़कात नहीं दे रहा, सही तरीके से अदा नहीं कर रहा, वो अल्लाह की तरफ से दिए गए माल में पूरी पूरी ज़कात नहीं निकाल रहा, चाहे वो अनाज का मामला हो, गल्ले का मामला हो, सोने का मामला हो, चांदी का मामला हो, रुपए पैसे का मामला हो, अगर आपने सोने चांदी रुपए पैसे तिजारत के माल में सही तरीके से ज़कात नहीं निकाला तो ज़कात ना देने वालों का बहुत भयानक अंजाम अल्लाह ने जिक्र किया है। अल्लाह फरमाते हैं, वल्लज़ीना यकनिज़ूना ज़हब वल्फिद्दता, जो लोग सोना चांदी जमा करके रखते हैं, इसी में आप रुपया पैसा भी शामिल कर लें, वला युनफिकूनहा फी सबीलिल्लाह, और उस माल को अल्लाह के रास्ते में खर्च नहीं निकालते, न ज़कात देते हैं, न सदक़ात देते हैं, न गरीबों का, मिस्कीनों का, नादारों का, ज़रूरतमंदों का ख्याल रखते हैं, फबशिरहुम बिअज़ाबिन अलीम, ऐसे लोगों को आप दर्दनाक अज़ाब की खुशखबरी सुना दीजिए, यौम युहमा अलैहा फी नारी जहन्नम, कयामत के दिन ऐसे लोगों के माल को जहन्नम की आग में तपाया जाएगा, जहन्नम की आग में दहकाया जाएगा, फतुकुआ बिहा जिबाहुहुम व जुनूबुहुम व ज़ुहूरुहुम,
ये अल्लाह की तरफ से धमकी है, अल्टीमेटम है। जकात ना देने वालों का अंजाम अल्लाह ने जिक्र किया है, उनके माल को तपाया जाएगा, गरमाया जाएगा, और फिर उस गर्म किए गए माल के जरिए इनकी पेशानी को, इनकी पीठ को और इनके पहलुओं को दागा जाएगा और कहा जाएगा हादा हादा मा कनस्तुम लिअन्फुसिकुम फदोको मा कुंतुम तकनिजोन, ये तुम्हारा वो माल है, ये तुम्हारा वो खजाना है जिसको तुमने जमा किया था, न गरीबों को दिया, न मिस्कीनों को दिया, न जरूरतमंदों का ख्याल रखा। जरूरतमंद तुम्हारी चौखट पर आया, गरीब तुम्हारी राह तक रहा था, लेकिन तुमने जकात का माल हड़प करके रखा, जकात के माल को अल्लाह के रास्ते में खर्च नहीं किया। देखो फदोको मा कुंतुम तकनिजोन, जो तुमने जमा किया था आज उस जमा किए गए माल का मजा चखो। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मन आताहुल्लाहु मालन फलम युअद्दी ज़कातहु मुस्सिल लहु शुजान अक़रा लहु ज़बीबतानि। फरमाया जिसको अल्लाह माल दे उस माल की ज़कात ना निकाले तो कयामत के दिन उसका वही माल गंजे सांप की शक्ल में आएगा, उसके गले का तोक बन जाएगा और कहेगा अना मालुका अना कंजुका, सुन अल्लाह के बंदे मैं तेरा माल हूं, मैं तेरा खजाना हूं जिसको तूने दुनिया के अंदर जमा करके रखा था। और एक बात याद रखें कि जो लोग गल्ले और अनाज की सही तरीके से ज़कात नहीं निकालते हैं, जो लोग रुपए पैसे की सही तरीके से ज़कात नहीं निकालते हैं, जो लोग सोने और चांदी की सही तरीके से ज़कात नहीं निकालते हैं, प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, एक हदीस के अंदर आपने फरमाया मा मना कौमुन, जिस कौम ने भी ज़कात का माल रोक लिया, अल्लाह के बंदों गरीबों और मोहताजों तक नहीं पहुंचाया, ऐसी कौम पर अल्लाह ने कहत साली मुसल्लत कर दी, ऐसी कौमों पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बारिश के कतरों को रोक लिया। और एक हदीस के अंदर फरमाया वलम यमनउ ज़कात अमवालिहिम इल्ला मुनउ अलक़त्र मिन अस-समाई वलौला अलबहाइम लम यमतरु। फरमाया सुनो, जो कौम भी ज़कात का माल रोक ले और अल्लाह के गरीब और मोहताज बंदों जरूरतमंदों तक ना पहुंचाए, फरमाया अल्लाह आसमान से ऐसी कौमों के लिए बारिश के कतरों को रोक लिया करता है। वलौलल बहाइमु लम युमतरु, लेकिन अल्लाह रहीम है, अल्लाह मेहरबान है, अगर जमीन पर चलने वाले ये जानवर, ये चौपाए, ये चरिंद, ये परिंद, ये नबातात, ये जमादात ना हो तो इंसानों की इस हरकत, इंसानों की इस गलती और मुसलमानों के इस बड़े जुर्म की वजह से कि ये ज़कात का माल गरीबों तक ना पहुंचाएं, अगर ये जानवर ना हो तो अल्लाह ऐसी कौम पर बारिश के एक कतरे को भी, आसमान से एक कतरा पानी नाजिल ना करे, लेकिन ये जानवर हैं इसलिए अल्लाह बारिश के कतरों को ज़मीन पर गिरा दिया करता है। ये अल्टीमेटम है, ये धमकी है प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। लिहाजा मालदारों, अल्लाह ने माल दिया है, इस माल की ज़कात निकालो। अगर तुम्हारा माल ज़कात के निसाब तक पहुंच गया है, चाहे वो सोने का मामला हो, चांदी का मामला हो, रुपए पैसे का मामला हो, तिजारत का माल हो, और आज जो है मुसलमान एक बड़ी तादाद में, तकरीबन 30 करोड़ मुसलमान इस मुल्क में आबाद हैं, 30 करोड़ में चलो मान लो सिर्फ 5 लाख लोग ज़कात उन पर फर्ज हो रही है, 30 करोड़ में सिर्फ 5 लाख, अगर ये 5 लाख लोग भी सही तरीके से ज़कात निकाल दे तो वल्लाही इस्लाम ने इस ज़कात के सिस्टम में गरीबी का इलाज रखा है। अगर सही तरीके से ये 5 लाख लोग ज़कात निकाले तो 30 करोड़ मुसलमानों के मसाइल हल हो सकते हैं, लेकिन आज एक बड़ा तबका ज़कात नहीं निकालता है बल्कि आने वालों को, ज़रूरतमंदों को, गरीबों को जो है धमकाता है, उन्हें सुनाता है और उन पर तानो तशरी करता है, उनके ताल्लुक से तरह तरह की बातें करता है, वो दरवाजे पर आ जाए डांट कर भगा दिया जाता है और उस पर अल्लाह का दिया गया माल वो रोक लेता है। याद रखो, ये तुम अपने लिए अल्लाह की तरफ से अजाब को दावत दे रहे हो। अगर तुमने ज़कात नहीं निकाली, अगर तुमने गरीबों का ख्याल नहीं रखा, और इसमें फ़ायदा हमारा हो मैं तुनफिकू मिन खैरी फली अनफुसिकुम, जो खर्च करोगे अपने लिए करोगे, गरीब के लिए नहीं करोगे। मा नकसत सदकतुम मिन माल, याद रखो सदका करने से माल कम नहीं होता, ज़कात देने से माल कम नहीं होता, वो ज़कात का माल तुम्हारा है ही नहीं, वो उसका मुस्तहिक गरीब है, उसके मुस्तहिक आप नहीं हैं,
अगर आपने जकात का माल खुद ही खा लिया, खुद हड़प कर गए, तो कयामत के दिन यही माल आपके गले का तौक बनेगा। इसलिए अल्लाह की धमकी को याद रखो, प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस को याद रखो। जकात के हवाले से आपके पास सवालात हों, उलमा से राबता करें और अपने मसाइल का सवालात के जवाबात तलाश करें, लेकिन किसी भी सूरत में एहतियात के पहलू को सामने रखते हुए आपको हर सूरत में जकात निकालना है अगर आपका माल निसाब तक पहुंच गया, वरना अल्लाह कयामत के दिन पूछेगा कि मेरा फला बंदा मोहताज था, बीमार था और भूखा था, प्यासा था, उस तक तुमने माल नहीं पहुंचाया। और जहन्नमी जहन्नम में जाने की जो वजह बताएंगे उसमें एक वजह यह भी है, वलम नकु नुतइमुल मिस्कीन, हम मिस्कीनों को खाना नहीं खिलाते थे, यानी उनकी जरूरतों को पूरा नहीं करते थे। लिहाजा अल्लाह के बंदो और बंदियों, अल्लाह ने माल दिया है तो इस माल में गरीबों का हक है, उनके हुकूक का ख्याल रखो। माल जकात के निसाब तक पहुंच गया है तो उस जकात के माल को और उस जकात को अदा करो, और अगर आपका माल नहीं पहुंच रहा है निसाब तक तो ऐसी सूरत में नफली सदकात करो, अल्लाह के रास्ते में दो, इससे मसाइल आसान होंगे, मुश्किलात आसान होंगी और अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से आने वाला अजाब आपसे दूर कर दिया जाएगा। ये चंद बातें थी जो पिछले दो खुतबात में मिला करके ज़कात के हवाले से आपके सामने रखी गई। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है, अल्लाह हम सभी को ये सुनी गई बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हमें इस्लाम के इस तीसरे और अहम रुकन का ख्याल रखने की तौफीक दे। अल्लाह अगर हमारे मालों में ज़कात फ़र्ज हो रही है तो हमें ज़कात निकालने की तौफीक अता फरमा, और ज़कात फ़र्ज नहीं हो रही है तो अल्लाह हमें नफली सदक़ात करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह हमें प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई गई तालीमात की रोशनी में ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे सहाबा का मनहज अपनाने की तौफीक अता फरमाए। कुरान और हदीस को पढ़ने, समझने, उन पर अमल करने और इन बातों को दूसरों तक पहुँचाने की तौफीक दे। अल्लाह हमारे दरमियान जो बीमार हैं उन्हें शिफाए कामिला आजिला अता फरमा, जो किसी तरह की मुसीबत में परेशानी में मुब्तला हैं अल्लाह उनकी मुसीबत और परेशानियों को दूर फरमा, जो लोग कर्ज के बोझ तले दबे हुए हैं अल्लाह उन लोगों के कर्ज की अदायगी की सबील पैदा फरमा। अल्लाह जब तक दुनिया में हम और आपको जिंदा रखे, इस्लाम और ईमान पर जिंदा रखे, खातिमा हो तो खातिमा बिलखैर हो। वसल्लल्लाहु तआला अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहाबी अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।